Hello friends, myself Rasika Pagaria from Arham College. In last lecture, we were studying about the economic democracy. Economic democracy means that the economic need of the people are to be satisfied. मतलब कोई भूख के कारण वगैरह मरना नहीं चाहिए. Then the Hindu social order is founded on the fixed of occupation. तो ये हो क्या था शायद अपने को यहाँ से करना है. डॉक्टर अम्बेडकर डिनाइड दैट हिज स्कीम ऑफ स्टेट सोशलिज्म शुड बी इनकॉर्पोरेटेड इन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया सो दैट द रूलिंग पार्टी कुड बी बाउंड बाय इट एंड द विम ऑफ द मेजोरिटी वुड नॉट अल्टर इट टू प्रोटेक्ट द सिटीजन अगेंस्ट इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन ही प्रॉस्पर्ड टू इंक्लूड सर्टन प्रोविजन फॉर फंडामेंटल राइट सिवाइल उसने कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेम किया और जब ये ड्राफ्टिंग कमिटी बनी थी तो ही वॉज द चेयरमैन एंड एट दैट टाइम ही इंट्रोड्यूस द डायरेक्ट प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी विद द ऑब्जेक्ट टू एस्टैब्लिश इकोनॉमिक डेमोक्रेसी इन इंडिया द डायरेक्टिव प्रिंसिपल एज लेड डाउन इन द कॉन्स्टिट्यूशन डायरेक्ट द स्टेट टू सिक्योर एंड एडुकेट मीन्स ऑफ लाइवलीहुड दैट द ओनरशिप एंड कंट्रोल ऑफ द मटेरियल रिसोर्सेज ऑफ द कम्युनिटी आर ऑल्सो डिस्ट्रीब्यूटेड एज बेस्ट टू सर्व द कॉमन गुड दैट द ऑपरेशन ऑफ इकोनॉमिक सिस्टम डज नॉट रिजल्ट इन कॉन्सेंट्रेशन of wealth and means of production to common determine that there is a equal pay for equal work मतलब जितना जो काम करेगा उसको उस हिसाब से payment मिलेगा. Then along with this provision another directive principle imposes obligation on the state to promote with special care the education and economic interest of the weaker section of our society and to protect them from social injustice and all forms of economic exploitation. Dr. Ambedkar viewed that the directive principles have a great value and it laid down the idea of economic democracy and it shall be the duty of the government to implement it. See, we have deliberately introduced in the language that we have used in the directive principle something which is not fixed. Now, then we were looking at the conditions for successful working of our democracy. Dr. Ambedkar ne kya bola hai jab wo speech de rahe the on subject of democracy in Pune he gave the important condition which are necessary for the successful working of the democracy like apan ne first condition dekha tha second and third condition dekha tha I think so we'll have a quick look at the first condition. According to Dr. Ambedkar, the first condition pretended for the successful working of the democracy is that there must be no glaring inequality in the society. मतलब कोई किसी को oppress नहीं करेगा ना ही कोई किसी को suppress करेगा. Like ये जब नहीं रहेगा तो क्या है अपने आप there would be equality. In democracy, everybody, even the oppressed and suppressed. Those who are driven of their rights and above who carry the burden they have right to vote in the same way as those who have all the privilege and probably those who are privileged are fewer than those who are unprivileged and since we adopt majority rule as the rule of decision it is quite possible that a privileged few will not willingly and voluntarily surrender their privilege then the distance between them and the lower order will destroy democracy and bring into existence some quiet differences. Therefore, there is no doubt in my mind that if you examine the history of democracy in various parts of the world, you will find that one of the cause for the breakdown of democracy is the existence of this social coverage. Then moving towards the next point. That is the second condition. The second thing which a successful working of democracy require is the existence of opposition. Opposition ज़रूरी क्यों है opposition रहेंगे तभी democracy अच्छे से काम कर पाएगी ना. The third condition pretended for the success of democracy is quality in law and administration. One need not at this stage delight too much on equality before the law. Although there might be a cases here and there when there is no equality before the law. So it is quite possible for good many of you to imagine or recall cases
where a party government is carrying on the administration on the benefit on the member of the party. Then we'll look at the fourth condition. According to Dr. Ambedkar, the fourth condition precedent for the successful working of the democracy is the observance of constitutional morality. See, according to Ambedkar, fourth condition kya hai? Is the observance of constitutional morality. Many people seem to be very enthused about the constitution. See, बहुत से लोग क्या हैं, बहुत ज़्यादा एंथू रहते हैं अबाउट द कॉन्स्टिट्यूशन. डॉक्टर अम्बेडकर सिटेड द एग्जाम्पल ऑफ जॉर्ज वॉशिंगटन, द फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका. से डॉक्टर अम्बेडकर ने क्या बोला है, इसका बेस्ट एग्जाम्पल, जो कॉन्स्टिट्यूशन के लेके बहुत एंथू रहते हैं उनका बेस्ट एग्जाम्पल ही गिव अबाउट द जॉर्ज वॉशिंगटन, द प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका. देन When he was requested by the people to stand for the second time for the presidentship of America, Washington said, "My dear people, you have forgotten the purpose for which we have made this constitution." See, मतलब उसने इतना अच्छा काम किया कि अमेरिका के लोग बोल रहे थे कि पापा आप फिर से सेकेंड टाइम प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के लिए खड़े हो जाओ, फिर से सेकेंड टाइम इलेक्शन में आ जाओ आप खड़े होकर. तो उसने लोगों को क्या बोला, माय डियर पीपल आप भूल रहे हो द पर्पस ऑफ विच वी हैड मेड दिस कॉन्स्टिट्यूशन. वी मेड दिस कॉन्स्टिट्यूशन बिकॉज वी डिड नॉट वॉन्ट अ हेरिडिटी मोनार्ची. सी, अपन ने कॉन्स्टिट्यूशन क्यों बनाया, क्योंकि अपने को हेरिडिटी मोनार्ची नहीं चाहिए. एंड वी डिड नॉट वॉन्ट अ हेरिडिटी रूल और अ डिक्टेटर. ना ही अपने को हेरिडिटी रूल चाहिए, ना ही डिक्टेटरशिप चाहिए. Even Dr. Ambedkar supported Professor Lusky's writing on convention out of the constitution. See, even Dr. Ambedkar ne bhi supported Professor Lusky's writing on convention of the constitution that the king must accept the advice of the prime minister. See, ab king ne bhi kya bola hai, king jo bolta hai wo maan lena chahiye. And if it does not accept the advice, the prime minister shall force his injection. See, अभी यहाँ पे वो लस्किज राइटिंग में क्या बोला है, किंग ने सुनना चाहिए, जो भी प्राइम मिनिस्टर एडवाइस करता है वो सुनना चाहिए, और अगर वो एक्सेप्ट नहीं करता एडवाइस तो प्राइम मिनिस्टर ने उसका फोर्स लगाना चाहिए, उसने वो प्राइम मिनिस्टर ने उसका फ़ायदा उठाना चाहिए. डॉक्टर अम्बेडकर बिलीव वायोलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी वुड डैमेज द कॉन्स्टिट्यूशन एंड द डेमोक्रेसी एज वेल. सी, डॉक्टर अम्बेडकर बिलीव करते हैं वायोलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी वुड डैमेज द कॉन्स्टिट्यूशनल एंड डेमोक्रेसी एज वेल. देन फिफ्थ कंडीशन, डॉक्टर अम्बेडकर देर इज अनदर फैक्टर विच इज नेसेसरी इन द वर्किंग ऑफ डेमोक्रेसी. सी, वर्किंग ऑफ डेमोक्रेसी में एक और फैक्टर है, टू फिफ्थ कंडीशन टू डॉक्टर अम्बेडकर देर इज अनदर फैक्टर विच इज नेसेसरी इन द वर्किंग ऑफ डेमोक्रेसी दैट इट इज दिस दैट इन द नेम ऑफ डेमोक्रेसी देर मस्ट बी नो ट्रायनी ऑफ द मेजोरिटी ओवर माइनॉरिटी. सी, डेमोक्रेसी है तो क्या है, अब जो लोग मेजोरिटी में वो माइनॉरिटी को परेशान करेंगे क्या, माइनॉरिटी को इम्पोर्टेंस नहीं देंगे क्या, ऐसा ये सब कुछ गलत है. सो देर मस्ट बी नो ट्रायनी ऑफ द मेजोरिटी ओवर द माइनॉरिटी. द माइनॉरिटी मस्ट फील ऑलवेज सेफ दैट ऑल्दो द मेजोरिटी इज कैरिंग ऑन द गवर्नमेंट द माइनॉरिटी इज नॉट बीइंग हर्ट और द माइनॉरिटी इज नॉट बीइंग हिट बिलो द बेल्ट. फिर अब क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, सी, द माइनॉरिटी मस्ट ऑलवेज फील कि बाबा वो सेफ है, भले ही मेजोरिटी लोग गवर्नमेंट चला रहे हैं बट माइनॉरिटी वो भी सेफ है और उनको कोई हर्ट नहीं कर रहा है, ना ही उनको लाइक बिलो द बेल्ट हिट कर रहा है, उनको कोई परेशान नहीं कर रहा है. देन नेक्स्ट कंडीशन, सिक्स्थ कंडीशन, डॉक्टर अम्बेडकर थिंक्स दैट डेमोक्रेसी डज रिक्वायर द फंक्शनिंग ऑफ मॉरल ऑर्डर इन सोसाइटी. सी, डॉक्टर अम्बेडकर थिंक्स दैट डेमोक्रेसी डज रिक्वायर द फंक्शनिंग ऑफ मॉरल ऑर्डर इन सोसाइटी. समहाउ अवर पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैव नेवर कंसिडर्ड दिस एस्पेक्ट ऑफ डेमोक्रेसी.
सिक्स पॉइंट में क्या बोल रहे हैं डॉक्टर अम्बेडकर, क्या बोल रहे हैं डॉक्टर अम्बेडकर, सोचते कि बाबा डेमोक्रेसी को फंक्शनिंग ऑफ मॉरल ऑर्डर इन द सोसाइटी, उस ये ज़रूरत नहीं है, मतलब मॉरल ऑर्डर से चलना इसका ज़रूरत नहीं है, समहाउ अपने जो पॉलिटिक्स है, पॉलिटिकल्स है, दे हैव कंसिडर्ड दिस एक्सेप्ट ऑफ, उन्होंने ये एस्पेक्ट ऑफ डेमोक्रेसी ध्यान में रखा है। इथिक्स इज समथिंग सेपरेटेड फ्रॉम पॉलिटिक्स, सी इथिक्स क्या है, दैट इज सेपरेटेड फ्रॉम पॉलिटिक्स, समहाउ आवर पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैव नेवर कंसिडर्ड दिस एस्पेक्ट ऑफ डेमोक्रेसी, इथिक्स इज समथिंग सेपरेट फ्रॉम पॉलिटिक्स, डॉक्टर अम्बेडकर अप्रिशिएटेड हरोल्ड जे लस्किस फॉर हिज इंस्टिंग ऑन द मॉरल ऑर्डर एज रिक्वायर्ड ऑफ डेमोक्रेसी, डॉक्टर अम्बेडकर ने क्या किया, अप्रिशिएटेड हरोल्ड जे जस्की, उसने उसको अप्रिशिएट किया फॉर द इंस्टिंग्स ऑफ ऑन द मॉरल ऑर्डर, और जो मॉरल ऑर्डर उन्होंने लाया और वो जो रिक्वायर्ड था उस वक्त डेमोक्रेसी के लिए। Moving towards the next page. In one of his book, he has categorically stated that the moral order is always taken for granted in democracy. See, in one of his book, he has categorically stated. See, एक बुक में उन्होंने अच्छे से स्टेट करके बोला है that moral order is always taken for granted in democracy. If there is no moral order, democracy will go to peace as it is going now probably in our own country. See, if there is no moral order, अगर moral order नहीं रहा तो democracy will go to peace. Democracy क्या है, peace में चली जाएगी as is no longer, as is going to now probably in our own country. Lastly, डॉक्टर अम्बेडकर व्यूड डेमोक्रेसी रिक्वायर्स पब्लिक कंसाइनेंस, थी लास्टली डॉक्टर अम्बेडकर क्या बोलते हैं, डेमोक्रेसी रिक्वायर्स पब्लिक कंसाइनेंस, देर इज नो डाउट अबाउट इट दैट ऑल्दो देर इज इनजस्टिस इन एवरी कंट्री द इनजस्टिस इज नॉट इक्वली स्प्रेड, थी अभी डॉक्टर अम्बेडकर क्या बोलते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है कि बाबा इनजस्टिस हर कंट्री में है, बट इनजस्टिस इक्वली स्प्रेड हुई है क्या हर कंट्री में, नहीं, हाँ मालूम है कि इनजस्टिस सब कंट्री में है, बट वो इनजस्टिस इक्वली सब जगह स्प्रेड नहीं हुई, कहीं कहीं कंट्री में ज़्यादा है, कहीं कहीं कंट्रीज में कम है, देर आर समवेयर द इम्पैक्ट ऑफ इनजस्टिस इज़ वेरी स्मॉल, सी देर आर समवेयर, कहीं ना कहीं तो इनजस्टिस क्या है, बहुत थोड़ी है, बहुत नॉमिनल है, कुछ कुछ कंट्रीज में इनजस्टिस क्या है, बहुत कम है, बहुत नॉमिनल है, कुछ कुछ कंट्रीज में इनजस्टिस ज़्यादा है, एज लाइक सब कंट्रीज में इनजस्टिस है, कहीं कम है कहीं ज़्यादा है, देर आर स्मॉल अगेंस्ट होम द इम्पैक्ट इज वेरी ग्रेट, सी देर आर स्मॉल, कहाँ कहाँ पे थोड़ा सा ही, जहाँ पे इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा है, there are small against whom the impact is very great and there are some who are absolutely crushed under the burden of injustice, see and there are some who are absolutely crushed under the burden of injustice. Dr. Ambedkar cited the example of South Africa where those people are suffering are Indians, see Dr. Ambedkar ne very bahut acha example diya that is of South Africa, हाँ वेर दोज पीपल आर सफरिंग आर इंडियंस, वहाँ पे साउथ अफ्रीका में जो पीपल सफर कर रहे हैं दे आर द इंडियंस, दिस इज कॉल्ड पब्लिक कंसाइनेंस, उसको अपन बोलते हैं पब्लिक कंसाइनेंस, पब्लिक कंसाइनेंस मीन्स कंसाइनेंस विच बिकम एजुकेटेड एट एवरी रॉन्ग, इसको पब्लिक कंसाइनेंस बोल रहे हैं वो लोग, लाइक इंडिया जो साउथ अफ्रीका में जो इंडियंस थे उनको बहुत ज़्यादा सफर करना पड़े, इवन अ लार्ज नंबर ऑफ यंग बॉयज एंड गर्ल्स बिलोंगिंग टू वाइट रेस आर जॉइनिंग हैंड इन द स्ट्रगल ऑफ इंडिया इन साउथ अफ्रीका, सी और जो आजकल के यंग बॉयज गर्ल्स जो वाइट रेस को बिलोंग करते हैं वो भी इस स्ट्रगल में इंडिया का साथ दे रहे हैं इन साउथ अफ्रीका, ओके, दिस इज कॉल्ड पब्लिक कंसाइनेंस, पब्लिक कंसाइनेंस मीन्स कंसाइनेंस विच बिकम
एजिटेटेड एट एवरी रॉन्ग नो मैटर वी सफर्ड. पब्लिक कंसर्न क्या है, अब मालूम है गलत हो रहा है तो गुस्सा साथ में आते हैं. नो मैटर वी सफर्ड एंड इट इज मेंट दैट एवरीबडी वेदर ही सफर्ड दैट पर्टिकुलर रॉन्ग और नॉट इज प्रिपेयर टू ज्वाइन हिम इन ऑर्डर टू गेट हिम रिलीफ. सी अभी आपके साथ बुरा हुआ है या नहीं हुआ है बट आपको मालूम है बाकी के लोगों के साथ बुरा हो रहा है तो आप क्या करते हो, आप उनके साथ ज्वाइन हो जाते हो. बाबा तुम्हारे साथ बुरा आज हो रहा है कल हमारे साथ होगा तो बोल के अपन क्या करते हैं, अपन सब एक दूसरे के साथ जुड़ जाते हैं. वी ट्राई टू फाइट फॉर एवरी वन. सो दिस इज़ नथिंग बट अ पब्लिक कंसर्न. जैसे अपन देखते हैं ना कभी कुछ प्रोटेस्ट करना रहा तो अपन देखते हैं ना भले ही आपके साथ कुछ गलत नहीं होने वाला है बट फिर भी क्या करते हैं, बस आपका दोस्त है इसलिए आप जाके उसके साथ देते हो राइट. तो दैट इज़ नथिंग बट अ पब्लिक कंसर्न क्योंकि आपको कहीं ना कहीं तो मालूम है कि बाबा गलत हो रहा है आपके दोस्त के साथ तो आप उसका साथ देते हो ना. दैट इज़ नथिंग बट अ पब्लिक कंसर्न. डॉक्टर अम्बेडकर आफ्टर going through the political histories of various countries of the world propose that there are the most essential condition for the purpose of preserving democracy. See, Dr. Ambedkar after going through the political history of various countries. See, Dr. Ambedkar ne political history dekhi bahut se countries ki of the world proposed and that these are most essential conditions aur ye sare zaruri conditions hai for the purpose of preserving democracy. Then things necessary for maintenance of democracy. अभी क्या क्या चीज़ें ज़रूरी है for maintenance of democracy. जब अपन democracy की बात कर रहे हैं उसके लिए कुछ essential conditions लगती है उसकी बात कर रहे हैं तो there are some necessary things that are required for maintaining of democracy. These all are necessary for maintaining the democracy. By the time Dr. Ambedkar completed his observation on the constitution of free India, that his inner emotion arose to the extent that he came up with some of his reflection on the future of India. See, जब डॉक्टर अम्बेडकर पूरा अपना कॉन्स्टिट्यूशन का ऑब्जर्वेशन सब कंप्लीट कर लिया था, उन्होंने फ्री इंडिया, अपना इंडिया फ्री हो गया था, वी हैड गॉट फ्रीडम फ्रॉम द ब्रिटिश रूल. आफ्टर दैट वी स्टार्टेड प्रिपेरिंग अवर कॉन्स्टिट्यूशन. When he observed complete free India and उसके बाद उसने constitution बनाना शुरू किया. He came up with the emotion to the extent that he came up with some of his reflection on the future of India. और उसने अपने future of India, actually अपना future of India कैसे हो सकता है उसका एक reflection भी उसको ध्यान में आया. He remained the house on 26 January 1950. That India would be independent democratic country. He reminded the house. उसने फिर याद किया होगा on 26 January 1950 that we would be the independent democratic country. See, अपने को इंडिपेंडेंस कब मिला, 1947 को मिला 15th August. But अपना constitution कब बना, when we were declared as an independent democratic country on 26 January 1950. मतलब अपने constitution बनने में देखो ऑलमोस्ट 3-3.5 साल लग गए अपने को. मतलब कितना सोच समझ के कॉन्स्टिट्यूशन बनाया होगा उन्होंने, है कि नहीं, कितना सोच समझ के एक एक पॉइंट ध्यान में रखते हुए उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया था. देन अकॉर्डिंग इंडिया वुड बी इंडिपेंडेंट डेमोक्रेटिक कंट्री अकॉर्डिंग टू विच इंडिया from that day would have a government of the people by the people and for the people. See, democratic country yani kya, us din se India will be run by the people and jo government form karegi it would be formed by the people for the people and by the people. But question again comes to his mind was what would happen to her democratic constitution. But fir se ek naya question aata hai, क्या हो जाएगा अपनी डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन को, विल शी बी एबल टू मेंटेन इट और विल शी लूज इट अगेन. क्या अपन वो डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन मेंटेन कर पाएंगे या फिर से खो देंगे. एंड द सेकेंड थॉट दैट केम टू हिज माइंड इज दैट इंडिया डिड नॉट नो व्हाट डेमोक्रेसी इज. सी, और जो सेकेंड थॉट जो उनके दिमाग में आया कि बाबा इंडिया को पता नहीं है व्हाट इज डेमोक्रेसी. इन दिस
opinion, there was a time when India was sustained with republic, and where their opinion, there was a time when India was stubborn within republic, and where there were monarchies and they were either elected or limited. अब इसी ओपिनियन को ध्यान में रखते हुए भले ही आज अपन ने रिपब्लिक गवर्नमेंट सब बना ली, रिपब्लिक सब हो गए, बट कब तक अपने को ये भी ध्यान में रखना है कि अपने के ऊपर बहुत से कंट्रीज़ ने, बहुत से फॉरेन लोगों ने रूल किया है, ये नहीं भूलना चाहिए अपने को। अगर अपन ने अगर इंडिया डेमोक्रेसी रिपब्लिक इन सब का ध्यान नहीं रखा तो क्या है, मोनार्ची आने में टाइम नहीं लगेगा। दे विल नेवर एब्सोल्यूट, दे विल नेवर एब्सोल्यूट। इट इज़ नॉट दैट इंडिया डिड नॉट नो पार्लियामेंट और पार्लियामेंट्री प्रोसीजर। अभी इंडिया को ऐसा नहीं है कि पार्लियामेंट नहीं पता है, पार्लियामेंट प्रोसीजर नहीं पता है। ही सेड टू द हाउस दैट वी मस्ट मेंटेन अवर डेमोक्रेसी नॉट मेयरली इन फॉर्म बट ऑल्सो इम्पैक्ट। ही सेड टू द हाउस, फिर उसने हाउस में बोला कि बाबा दैट वी मस्ट मेंटेन अवर डेमोक्रेसी नॉट मेयरली इन फॉर्म बट ऑल्सो इम्पैक्ट। अपने को डेमोक्रेसी क्या है, फेयरली अच्छे से मेंटेन करनी है, नॉट बाय द फैक्ट सब ध्यान में रखते हुए। फॉर मेंटेनिंग इट ही सजेस्टेड थ्री थिंग्स और डिवाइस। अब मेंटेन करने के लिए उसने तीन डिवाइसेस बोले हैं। दिस थ्री थिंग्स आर एज फॉलो। वो थ्री थिंग्स क्या है, दे आर एज फॉलो। फर्स्ट इज द कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड। द फर्स्ट थिंग ही सजेस्टेड वॉज टू अचीव सोशल एंड इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव। वी मस्ट ओनली यूज कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड। सी, द फर्स्ट थिंग ही सजेस्टेड वॉज टू अचीव द सोशल एंड इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव। वी मस्ट ओनली यूज द कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड। इट मीन्स अकॉर्डिंग टू हिम वी मस्ट एडॉप्ट द ब्लडी मेथड ऑफ रिवॉल्यूशन। सी, इसका मतलब क्या है, वी मस्ट एडॉप्ट द ब्लडी मेथड ऑफ रिवॉल्यूशन। इट मीन्स दैट वी मस्ट अडॉप्ट द मेथड ऑफ सिविल डिसोबीडियंस, नॉन कॉपरेशन एंड सत्याग्रह। सी, इसका मतलब क्या है, अपन ने क्या मेथड यूज़ करने के लिए, इसके लिए सिविल डिसोबीडियंस, नॉन कॉरपोरेशन मूवमेंट और सत्याग्रह करने का। व्हेन देयर वाज नो वे लेफ्ट फॉर कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड फॉर अचीविंग इकोनॉमिक एंड सोशल ऑब्जेक्टिव, देयर वाज अ ग्रेट डील ऑफ जस्टिफिकेशन फॉर अनकॉन्स्टिट्यूशनल मेथड। सी, व्हेन देयर वाज नो वे लेफ्ट फॉर कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड। सी, अब यहाँ पे कुछ रहा नहीं फॉर कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड फॉर अचीविंग सोशल एंड इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव, देर वॉज अ ग्रेट डील ऑफ जस्टिफिकेशन फॉर अनकंडीशनल अनकॉन्स्टिट्यूशनल मेथड। बट वेर कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड आर ओपन, देर कैन बी नो जस्टिफिकेशन फॉर दिस अनकॉन्स्टिट्यूशनल मेथड। सी, बट जहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड ओपन है, देर कैन बी नो जस्टिफिकेशन फॉर दिस अनकंडीशनल मेथड। दिस मेथड्स आर nothing but the grammar of ancillary, and sooner they are the adornment the better for us. See, this method are nothing but the grammar of ancillary, and sooner they are the adornment the better for us. Then moving towards the second point, not to lay liberty at the feet of great man. See, the second thing Dr. Ambedkar suggested, and also by referring to John Stuart Mill, gave a caution who once said not to lay their liberty at the feet of great man, or to trust him with power which enable to subvert the institution. See, second thing they are talking about, the Dr. Ambedkar ne suggest kiya that, and also ye John Stuart Mill isne bhi bola hai, like kabhi bhi आप किसी एक के हाथ में सत्ता मत देना कि लाइक बाबा मैं तुझ पे ट्रस्ट करता हूँ इसलिए सारी पावर उसके हाथ में दे दी, तो क्या है, इससे क्या होगा, आप खुद खतरे में आओगे, आपका देश खुद खतरे में आएगा। ही फर्दर एडेड दैट देर इज़ नथिंग रॉन्ग इन बीइंग ग्रेटफुल टू सच पर्सन हु हैव रेंडर ग्रेटर सर्विस टू द कंट्री, एंड देर इज़ नो हार्म टू ऑफर देम आवर थैंक्स, बट देर इज़ अ लिमिट टू ग्रेटफुलनेस। सी, फिर उन्होंने आगे बोला कि अब उसने बहुत अच्छा काम किया है बोल के आप सारी पावर उसके हाथ में देना, ये गलत है। ठीक है, उसने बहुत अच्छा काम किया, इसमें कोई डाउट नहीं है, वो बहुत अच्छे से किया, बहुत अच्छे से मैनेज किया, ठीक है ना, आप उसको ग्रेटफुल रहने के लिए आप क्या पूरा कंट्री उसके हाथ में दे दोगे क्या, नहीं, पूरा कंट्री नहीं देना है,
ठीक है, आप कुछ उसको थोड़ा बहुत पावर दे दो, थोड़े बहुत लिमिट्स दे दो, दैट्स इट, बहुत हो गया उतना। बट एट ऑल कॉस्ट हीरो वर्कशिप मस्ट बी अवॉइडेड। सी बट इन सब के अगेंस्ट क्या है, हीरो वर्कशिप मस्ट बी अवॉइडेड। डॉक्टर अम्बेडकर पॉइंटेड आउट दैट दिस कॉशन वॉज वेरी नेसेसरी फॉर इंडिया बिकॉज वी हैव ऑलरेडी हैविंग सम ट्रेडिशनल एस्टेब्लिश्ड इन दिस रिगार्ड। सी डॉक्टर अम्बेडकर पॉइंटेड आउट दैट दिस कॉशन वॉज वेरी नेसेसरी, ये इंडिया के लिए बहुत ज़रूरी है बिकॉज वी हैव ऑलरेडी हैविंग सम ट्रेडिशनल, ये सब ज़रूरी है क्योंकि अपना ट्रेडिशन कैसा है, बहुत ख़राब था। लाइक पहले ब्रिटिशर्स ने अपने पे रूल वगैरह किया, फिर मुगल्स वगैरह आए, फिर क्या है डच पोर्तुगीज ये सब भी आए ना अपने इंडिया में अपने पे रूल करने के लिए। डॉक्टर अम्बेडकर पॉइंटेड आउट दैट दिस कॉशन वॉज वेरी नेसेसरी फॉर इंडिया बिकॉज वी ऑलरेडी हैव सम ट्रेडिशन एस्टेब्लिश्ड इन दिस रिगार्ड। ही सेड इन इंडिया भक्ति और वॉट मे बी कॉल्ड द पाथ ऑफ डिवोशन और हीरो वर्कशिप प्लेज अ पार्ट इन इट्स पॉलिटिकल अन इक्वल्ड इन मैग्नीट्यूड बाय द पार्ट इट प्लेज इन द पॉलिटिक्स ऑफ एनी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड। सी इन इंडिया भक्ति और वॉट मे बी कॉल्ड अ पाथ ऑफ डिवोशन और हीरो वर्कशिप प्लेज अ पार्ट इन इट्स पॉलिटिकल अन इक्वल्ड इन मैग्नीट्यूड बाय द पार्ट इट प्लेज इन पॉलिटिक्स ऑफ एनी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड। भक्ति इन रिलीजन मे बी अ रोड टू द सेल्वेशन ऑफ द सोल। सी भक्ति इन रिलीजन क्या है, इट मे बी द रोड टू द सेल्वेशन ऑफ द सोल बट इन पॉलिटिक्स भक्ति और हीरो वर्कशिप इज अ श्योर रोड टू डिग्रेडेशन एंड टू इवेंचुअली डिक्टेटरशिप। बट इन पॉलिटिक्स क्या है, भक्ति और हीरो वर्कशिप इज अ रोड टू डिग्रेडेशन एंड इट वुड लीड टू अ डिक्टेटरशिप। विल वाइंड अप अवर लेक्चर या इन नेक्स्ट लेक्चर विल फिनिश दिस टॉपिक। यू कैन रीड द टॉपिक वेल, इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन मेल मी ऑन माई मेल आई डी इज रसिका डॉट पगारिया @ arahan.edu.in। थैंक यू।